ये दादी और छोटी भैंस दोनों मिलकर इस ट्रेन की पटरी पर एक जामुन के पेड़ को लगाते हैं। फिर उसी जामुन के पेड़ पर पानी को डालते हैं। अब पेड़ बहुत बड़ा होने लगता है और उसमें बहुत सारे जामुन लगने लगते हैं। फिर दादी पेड़ से ताजे जामुन तोड़ती है और जामुन को बाजार में बेचने ले जाती है। लेकिन तभी अचानक से उसी पटरी पर एक ट्रेन आ जाती है और बेचारी भैंस ट्रेन को रोकने के लिए बहुत कोशिश करती है। लेकिन ट्रेन जामुन के पेड़ से टकरा जाती है और जामुन का पेड़ टूटकर बिखर जाता है। फिर बेचारी भैंस रोने लगती है क्योंकि किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।